हेलो दोस्तों, आईएएस एस्पिरेंट स्टडी में आपका स्वागत है। और आज है 2 अगस्त। 2 अगस्त के जितने भी इम्पोर्टेंट करंट अफेयर्स हैं वो हम आज इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन है, अमेरिका ने भारत से आयात पर कितने प्रतिशत टैरिफ लगाया है? व्हाट परसेंटेज टैरिफ हैज़ बीन द यूएस इम्पोज ऑन इंडियन इम्पोर्ट्स? तो ये है 25%। 25% टैरिफ यूएस ने अमेरिका यानी कि अमेरिका ने भारतीय वस्तुओं पर 25% आयात शुल्क लगाया है, जिससे भारत और अमेरिका व्यापार तनाव में आ सकता है। नेक्स्ट है दोस्तों, डीआरडीओ ने हाल ही में किस मिसाइल का सफल परीक्षण किया है? आपके पास इसमें ऑप्शंस हैं आकाश, एनजी, ब्रह्मोस सेकेंड, प्रलय या अग्नि पी। तो करेक्ट आंसर है आपके पास प्रलय मिसाइल का परीक्षण किया है। डीआरडीओ ने प्रलय नामक स्वदेशी सतह यानी कि सरफेस टू सरफेस पर मार करने वाली मिसाइल का परीक्षण किया है। नेक्स्ट है दोस्तों, भारत के किस शहर ने हाल ही में इंटरनेशनल ग्रीन सिटी अवार्ड 2025 जीता है? विच इंडियन सिटी रिसेंटली वॉन द इंटरनेशनल ग्रीन सिटी अवार्ड 2025? वनडे एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है ये, क्योंकि इंटरनेशनल लेवल का ये क्वेश्चन हो गया है, तो इसलिए वेरी इंपॉर्टेंट वनडे एग्जाम के लिए। तो आपके पास इसमें है ऑप्शन चंडीगढ़, पुणे, सूरत, भोपाल। सो द करेक्ट आंसर वुड बी चंडीगढ़। चंडीगढ़ को शहरी हरित क्षेत्र के लिए यह प्रतिष्ठित अवार्ड मिला है। नेक्स्ट दोस्तों, किस देश ने हाल ही में अपना पहला अंतरिक्ष पर्यटन मिशन लॉन्च किया है? विच कंट्री लॉन्च द फर्स्ट स्पेस टूरिज्म मिशन रिसेंटली? इंडिया, चाइना, जापान, यूएई। सो करेक्ट आंसर है यूएई ने ये मिशन स्टार्ट किया है। यूएई ने अमीर यात्रियों के लिए अपना पहला कमर्शियल स्पेस मिशन लॉन्च किया है। नेक्स्ट है दोस्तों, हाल ही में किसे सशस्त्र सीमा बल यानी एसएसबी का नया महानिदेशक नियुक्त किया है? कल भी ये क्वेश्चन आया था, रिपीटेड क्वेश्चन है, तो इसका करेक्ट आंसर है नितिन अग्रवाल को बनाया गया है। नेक्स्ट दोस्तों, विश्व सांस्कृतिक दिवस 2025 कब मनाया गया? When was the World Sanskrit Day 2025 सेलिब्रेट? 1 अगस्त, 2 अगस्त, 3 अगस्त या 31 जुलाई? तो आपके पास करेक्ट आंसर है 1 अगस्त, यानी कि 1 अगस्त को सांस्कृतिक दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, किस राज्य सरकार ने हाल ही में डिजिटल ग्रामीण शिक्षा मिशन शुरू किया है? विच स्टेट लॉन्च द डिजिटल ग्रामीण शिक्षा मिशन रिसेंटली? तो आपके पास इसमें ऑप्शंस हैं राजस्थान, बिहार, झारखंड, उत्तर प्रदेश। सो करेक्ट आंसर है आपके पास उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश सरकार ने ग्रामीण छात्रों को ऑनलाइन शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए यह योजना शुरू की है। नेक्स्ट है दोस्तों, किस भारतीय बैंक ने ग्रीन एनर्जी बॉन्ड्स जारी किया है? ग्रीन एनर्जी बॉन्ड जारी किया है। विच इंडियन बैंक इशू ग्रीन एनर्जी बॉन्ड रिसेंटली? एसबीआई, एचडीएफसी बैंक, आईसीआईसी बैंक या पीएनबी? सो करेक्ट आंसर है एसबीआई ने स्टार्ट किया है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने, यानी कि भारतीय स्टेट बैंक ने $1 अरब के ग्रीन बॉन्ड्स जारी किए हैं ताकि सस्टेनेबल प्रोजेक्ट्स को फंड दिया जा सके। नेक्स्ट है दोस्तों,
किस देश ने हाल ही में AI गवर्नेंस समिट 2025 की मेजबानी की? विच कंट्री होस्टेड द AI गवर्नेंस समिट 2025? ऑप्शन है आपके पास जर्मन, फ्रांस, सिंगापुर या भारत। तो आपके पास करेक्ट आंसर है भारत। वनडे एग्जाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये, तो इसको थोड़ा सा ध्यान से देख लेंगे। सिंगापुर ने वैश्विक AI विनियमन पर चर्चा के लिए इस सम्मेलन का आयोजन किया गया। नेक्स्ट है दोस्तों, यूनेस्को ने हाल ही में भारत के किस स्थान को विश्व धरोहर सूची में शामिल किया है? विच इंडियन साइट वॉज रिसेंटली एडेड टू यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज? तो रिसेंटली एडेड की बात पूछ रहे हैं इसमें, तो आपके पास इसमें ऑप्शंस हैं सन टेम्पल, मोधेरा या फिर रेड फोर्ट या कोणार्क टेम्पल या मंदिर, कांचीपुरम मंदिर समूह। तो करेक्ट आंसर है आपके पास कांचीपुरम मंदिर समूह, यानी कि कांचीपुरम टेम्पल कॉम्प्लेक्स को यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स की लिस्ट में शामिल किया है। ये कहाँ का है? तमिलनाडु का कांचीपुरम मंदिर समूह है, जो अब यूनेस्को धरोहर में शामिल किया गया है। तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि कांचीपुरम टेम्पल कॉम्प्लेक्स किस स्टेट में है? तो ये तमिलनाडु में है। नेक्स्ट दोस्तों, किस भारतीय वैज्ञानिक को हाल ही में इंटरनेशनल फिजिक्स अवार्ड से सम्मानित किया गया है? विच इंडियन साइंटिस्ट रिसीव द इंटरनेशनल फिजिक्स अवार्ड रिसेंटली? सो आपके पास इसमें ऑप्शंस हैं डॉक्टर TS कृष्णमूर्ति, डॉक्टर अजय सूद या आशीष द्विवेदी या शंकर नायर। सो करेक्ट आंसर है आपके पास अजय सूद को। भारत सरकार के मुख्य वैज्ञानिक सलाहकार अजय सूद को क्वांटम फिजिक्स में योगदान के लिए सम्मानित किया गया है। चलिए दोस्तों, आज का क्वेश्चन इतने ही थे। तब तक के लिए थैंक यू सो मच, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। थैंक यू सो मच। जय हिंद।